हम अवगुण परे एक गुण नाहीं। अमृत छाड़ बिखर बिख खाही, माया मोह परम पै भूले। सुत डारा सिउ प्रीत लगाई, एक उत्तम पंथ सुनियो गुर संगत। तेह मिलंत जम त्रास मिटाई, एक अरदास पाठ कीरत की। गुर रामदास रखो शरणाई, जे सतगुर सिमरंथ नयन के तिमर मिटैखिन। जे सतगुर सिमरंथ हृदय हर नाम तिनो दिन। जे सतगुर सिमरंथ जिय की तपत मिटावै, जे सतगुर सिमरंथ हृदय सिद्ध नौ निध पावै। सोई रामदास गुर बल भण, मिल संगत धन धन करहो। जित सतगुर लग प्रभ पाईऐ, सो सतगुर सिमरहो नरहो। सतनाम वाहिगुरु साहिब जीओ। वडहंस महला चौथा, हर कृपा कर सतगुर मेल सुख दाता राम। हम पूछे सतगुर पास हर बाता राम। सच्चे पिता दीन दुनी दे मालिक, भगत वछल करुणा निदान सुखां दे खजाने, श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी की पावन हजूरी अंदर इस वेले दे दीवाना दी हाजरी पर दे परम सम्मान योग सत्संगी जनों, आओ जी सतगुर जी की अगमी बाणी दी विचार शब्द विचार सहज पाठ दी लड़ी विचार वल जुड़िए। जिन्हें गुरु दरबार दे विच हाजिर हो करो मनोबिरतियां एकागर, जिन्हें घर बैठे आप सरवण कर रहे हो सो भी मनोबिरतियां एकागर करो। सारे ही सतगुरु जी दे चरणा दे विच हाजरी लाओ, असीस बख्शो गज बज के गुरु बख्शे फते सांझी करो। आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वडहंस महला चौथा, हर कृपा कर सतगुर मेल सुख दाता राम। हर जियो कृपा करो तुम प्यारे सतगुर दाता, मेल मिलावो हर नाम देहो आधारे। सतगुर जी तुसी उस प्रभु दे नाल मेल कराओ ते नाम आधार बख्शो, मेल सुख दाता राम रमे हुए वाहिगुरु जी दे नाल मेल कराओ। ते असी किन्नू पूछण चलीए, किन्नू पूछण जाइए। सतगुरु जी कहिंदे दो ही गल्लां ने, दो ही इस थां ते कुछ बख्शिया होया है, एक मार्ग ते तुरन वाले ते एक जड़े मार्ग दे मालक ने, या गुरमुख ते जां गुरु। हम पूछ हैं सतगुर पास हर बाता राम। मैं गुरु कोलों पूछा सखी सहेली गर्भ गहेली, सुन शह की एक बात सुहेली। जो मैं बेदन सा किस आखा माई, हर बिन जियो ना रह कैसे राखा माई। प्रभु जी मैं पूछ दिया बात, मैनू वो मार्ग दसो जिस मार्ग ते चल के मेरा सुख मेरा अंदर दा आनंद कायम रहे जी। सतगुर पास हर बात पूछ है, जिन नाम पदारथ पाया, पाए लगन नित करह बिनंती, गुर
ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੰਥ ਬਤਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਸ ਹਰ ਬਾਤ ਪੁੱਛੋ ਜਿਨ ਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਪਾਇਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਨਾਮ ਦਾ ਪਦਾਰਥ ਹੈ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰ ਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤੋਂ ਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਮਿਲਣਾ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੁਰੂ, ਤੀਜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਤੋਂ ਇਹ ਮਾਰਗ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨੀ ਸਖੀ ਸ਼ਹੁਰਾਵਿਆ ਤਿਨ ਪੁੱਛੋਂਗੀ ਜਾਏ। ਜਪੋ ਜੀ, ਜਿਨੀ ਸਖੀ ਸ਼ਹੁਰਾਵਿਆ ਤਿਨ ਪੁੱਛੋਂਗੀ ਜਾਏ। ਕਿਵੇਂ? ਪਾਏ ਲੱਗੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰੋ, ਲੇਹੋਗੀ ਪੰਥ ਬਤਾਏ। ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਰਸਤੇ ਨੂੰ, ਉਹ ਸਖੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਹੈ, ਪਾਏ ਲੱਗਾ ਹੈ ਨਿਤ ਕਰ ਹੈ ਬੇਨਤੀ, ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੰਥ ਬਤਾਇਆ। ਗੁਰੂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦੱਸੋ, ਮੈਂ ਉਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਤੁਰਾਂਗੀ ਜੀ। ਸੋਈ ਭਗਤ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਮਤ ਕਰ ਜਾਣੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਹਰ ਰਾਤਾਂ, ਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਲ ਸੁਖਦਾਤਾ। ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਗੁਰੂ ਭਗਤ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਭਗਤ ਨੇ ਜਿਹੋ ਜੇ, ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਕੋਈ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬਣੇਗਾ ਤੇ ਉਹ ਭਗਤ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਪੂਰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਨਾ ਦੁੱਖ ਤੇ ਨਾ ਸੁੱਖ, ਨਾ ਮਾਣ, ਨਾ ਮੋਹ, ਨਾ ਨਿੰਦਾ, ਨਾ ਚੁਗਲੀ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਨਾ ਵੱਧਦਾ ਤੇ ਨਾ ਘਟਦਾ, ਨਾ ਉਸਤਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੀ ਉਸਤਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਨਿੰਦਾ ਕਰੇ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੀ ਉਸਤਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਇਹ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੋਈ ਭਗਤ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਮਤ ਕਰ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਪੂਰਨ ਭਗਤ ਨੇ, ਪੂਰਨ ਰੂਪ 'ਚ ਭਗਤੀ ਦੇ ਸੋਮੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੁੱਖ ਅਤੇ ਸੁੱਖ ਸਮ ਕਰ ਜਾਣ ਲਿਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਹਰ ਰਾਤਾ, ਉਹ ਰਾਮ ਦੇ ਨਾਮ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪੂਰਨ ਗਿਆਨ ਵਾਲੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਤਿਆ ਗਿਆ। ਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਲ ਸੁਖਦਾਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ। ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ, ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ, ਸਭ ਬਿਨ ਸੇ ਹਉ ਮੈਂ ਪਾਪਾਂ ਰਾਮ। ਜਪ ਹਰ ਹਰ, ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ, ਲਥਿਅੜੇ ਜਗ ਤਾਪਾ ਰਾਮ। ਪਹਿਲੀ ਤੁਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਮਨਫੀ ਕਰੋ, ਸੁਣ ਨਾਮ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਤੁਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਨੂੰ ਮਨਫੀ ਕਰੋ, ਜਪ ਨਾਮ, ਸੁਣ ਨਾਮ, ਜਪ ਨਾਮ। ਇੱਥੇ ਗੁਰਮੁਖ ਹੈ, ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਬੈਠ ਕੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣ, ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਸਭ ਬਿਨ ਸੇ, ਨਾਮ, ਨਾਮ ਸੁਣ। ਇੱਥੇ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਾਰੀ ਹੈ। ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਸਭ ਬਿਨ ਸੇ ਹਉ ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਰਾਮ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਬਿਨਸ ਜਾਂਦੇ। ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ, ਨਾਮ ਸੁਣ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪ। ਇਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਲਥਿਅੜੇ ਜਗ ਤਾਪਾ ਰਾਮ, ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸਾਰੇ ਤਾਪ, ਸਭ ਤਾਪ, ਸਭ ਵਿਸਰ ਜਾਣਗੇ। ਤਾਤੀ ਵਾਉ ਨਾ ਲੱਗੀ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸ਼ਰਨਾਈ ਚੌ ਗਿਰਦ ਹਮਾਰੇ ਰਾਮ ਕਾਰ ਦੁੱਖ ਲੱਗੇ। ਇਸ ਰੂਪ 'ਚ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪੋ, ਨਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣੋ, ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਖਤਮ ਹੋਣਗੇ ਜੀ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਜਿਨੇ ਆਰਾਧਿਆ ਤਿਨ ਕੇ ਦੁੱਖ ਪਾਪ ਨਿਵਾਰੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਗਿਆਨ ਖੜਗ ਹੱਥ ਦੀਨਾ ਜਮ ਕੰਕਰ ਮਾਰ ਬਿਦਾਰੇ। ਇਸੀ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪਣ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਨਿਵਾਰੇ ਜਾਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਪੋ ਜੀ ਦੁੱਖ ਭੰਜਨ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜੀ, ਦੁੱਖ ਭੰਜਨ ਤੇਰਾ ਨਾਮ, ਆਠ ਪਹਿਰ ਆਰਾਧਿਆ ਪੂਰਨ ਸਤਿਗੁਰ ਗਿਆਨ। ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਜਿਤ ਘਟ ਵਸੈ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸੋਈ ਸੁਹਾਵਾ ਥਾਨ, ਜਮ ਕੰਕਰ ਨੇੜ ਨਾ ਆਵੇ। ਕੀ ਕੰਮ ਕਰੋ? ਰਸਨਾ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾ। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਾਪ ਪਾਪ ਜਮ ਵੀ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ। ਇਸ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਨਿਵਾਰੇ ਗਏ। ਸਤਿਗੁਰ ਗਿਆਨ ਖੜਗ ਹੱਥ ਦੀਨਾ ਜਮ ਕੰਕਰ ਮਾਰ ਬਿਦਾਰੇ। ਖੜਗ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇਗ ਨੂੰ, ਸ਼ਸਤਰ ਨੂੰ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਨੇ ਨਾਮ ਦੀ ਖੜਗ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੌਕਮ ਫੌਜ ਹਟੱਲੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਤਿਹ ਕਰੋ। ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪੰਜੇ ਬੱਦੇ ਮਹਾਂਬਲੀ ਘਰ ਸੱਚਾ
ਢੋਆ ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਜਪਾਇਨ ਵਿੱਚ ਦੇ ਖਲੋਆ ਰੋਗ ਸੋਗ ਸਭ ਮਿਟ ਗਏ ਨਿਤ ਨਵਾ ਨਰੋਆ ਦਿਨ ਰਹਿਣ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇੰਦਾ ਫਿਰ ਪਾਏ ਨਾ ਜਿਸ ਦੇ ਉਪਜਿਆ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਉਹਦਾ ਹੀ ਰੂਪ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਇਹ ਖੜਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਮ ਕੰਕਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਿਰਪਾ ਤਾਰੇ ਸੁਖ ਦਾਤੇ ਦੁੱਖ ਲਾਥੇ ਪਾਪ ਸੰਤਾਪਾ ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਸਭ ਬਿਨ ਸੇ ਹਉ ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਾਮ ਹੈ ਹਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਪਾਪ ਲੱਥ ਜਾਣਗੇ ਸੰਤਾਪ ਲੱਥ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਨਾਮ ਸੁਣ ਸਭ ਬਿਨਸੇ ਹਉ ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਹਉ ਮੈਂ ਦੇ ਪਾਪ ਸਭ ਬਿਨਸ ਜਾਣਗੇ ਜੀ ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਮਨ ਪਾਇਆ ਰਾਮ ਮੁਖ ਗੁਰਮੁਖ ਜਪ ਸਭ ਰੋਗ ਦਵਾਇਆ ਰਾਮ ਜਪ ਜਪ ਕੇ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪ ਜਪ ਕੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਾਮ ਚੰਗਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗਦਾ ਮੁਖ ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹਦਾ ਮੁਖ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵੱਲ ਹੈ ਇਕੱਲਾ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹੀ ਜਿਹਦਾ ਅੰਦਰ ਦਾ ਗੁਰੂ ਵੱਲ ਹੋ ਜਾਏ ਮੁਖ ਗੁਰਮੁਖ ਜਪ ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਬੈਠ ਕੇ ਜਪ ਲਿਆ ਸਭ ਰੋਗ ਗਵਾਇਆ ਰਾਮ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਸਭ ਉਤਰ ਗਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਰੋਗ ਮਿਟਾਵੇ ਨਵਾਂ ਨਰੋਆ ਨਾਨਕ ਰੱਖਾ ਆਪੇ ਹੋਆ ਸਾਰੇ ਰੋਗ ਮਿਟਾਉਣ ਵਾਲਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖ ਜਪ ਸਭ ਰੋਗ ਗਵਾਇਆ ਅਰੋਗਤ ਪਏ ਸਰੀਰਾ ਅਨ ਦਿਨ ਸਹਿਜ ਸਮਾਦ ਹਰ ਲਾਗੀ ਹਰ ਜਪਿਆ ਗਹਿਰ ਗੰਭੂਰਾ ਸਦਾ ਰਹਿ ਕੰਚਨ ਸੀ ਕਾਇਆ ਕਾਲ ਨਾ ਕਬਹੂ ਵਿਆਪੇ ਕਾਲ ਸੰਤਾਪ ਜਾਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਾਇਆ ਵੀ ਕੰਚਨ ਵਰਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਰੋਗਤ ਪਏ ਸਰੀਰਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵੀ ਅਰੋਗ ਦੂਰ ਹੋਏ ਅੰਧਿਨ ਸਹਿਜ ਸਮਾਧ ਹਰ ਲਾਗੀ ਹਰ ਜਪਿਆ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰ ਟਿਕੇ ਹੋਏ ਡੂੰਘੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਡੂੰਘੀ ਸਮਾਧੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨ ਜੁੜਦਾ ਹੈ ਜੀ ਜਾਤ ਅਜਾਤ ਨਾਮ ਜਿਨੇ ਧਿਆਇਆ ਤਿਨ ਪਰਮ ਪਦਾਰਥ ਪਾਇਆ ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਮਨ ਪਾਇਆ ਨੀਚ ਜਾਤ ਹਰ ਜਪਦਿਆਂ ਉੱਤਮ ਪਦਵੀ ਪਾਏ ਉੱਤਮ ਪਦਵੀ ਤੇ ਭਗਤ ਜੀ ਵੀ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਆੜ ਦਾਮ ਕੋ ਛੀਪਰੋ ਹੋਇਓ ਲਾਖੀ ਨਾ ਨੀਚਾ ਅੰਦਰ ਨੀਚ ਜਾਤ ਨੀਚੀ ਹੂੰ ਅਤ ਨੀਚ ਨਾਨਕ ਤਿੰਨ ਕਹਿ ਸੰਗ ਸਾਥ ਵੱਡਿਆ ਸਿਉ ਕਿਆ ਰੀਸ ਇੱਥੇ ਜਾਤ ਜਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਜਾਤ ਅਜਾਤ ਨਾਮ ਜਿਹਨ ਧਿਆਇਆ ਤਿੰਨ ਪਰਮ ਪਦ ਪਦਾਰਥ ਪਾਇਆ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਏ ਉਹਨੇ ਧਿਆ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਪਾ ਲਿਆ ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਮਨ ਪਾਇਆ ਜਪ ਜਪ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਪਾਇਆ ਜੀ ਹਰ ਤਾਰੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਲੈ ਉਬਾਰੇ ਰਾਮ ਜਪੋ ਜੀ ਹਮ ਪਾਪੀ ਨਿਰਗੁਣ ਦੀਨ ਤੁਮਾਰੇ ਰਾਮ ਹਰ ਧਾਰੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਲਿਹੋ ਉਭਾਰੇ ਰਾਮ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਉਭਾਰ ਲਓ ਮੂੰਹ ਕੋ ਤਾਰ ਲੈ ਬਾਪ ਬੀਠਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਹਮ ਪਾਪੀ ਤੁਮ ਪਾਪ ਖੰਡਨ ਨੀਕੋ ਠਾਕੁਰ ਦੇ ਸਭ ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੀਕੋ ਦਾ ਭਾਵ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਾਂ ਹਮ ਪਾਪੀ ਨਿਰਗੁਣ ਦੀਨ ਤੁਮਾਰੇ ਰਾਮ ਪਾਪੀ ਵੀ ਹਾਂ ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਨ ਚ ਆਇਆ ਜਿਵੇਂ ਆ ਚੰਗੇ ਮੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਆ ਜੀ ਹਮ ਪਾਪੀ ਨਿਰਗੁਣ ਦੀਨ ਤੁਮਾਰੇ ਹਰ ਦਇਆਲ ਸ਼ਰਣਾਇਆ ਤੂੰ ਦੁਖ ਪੰਜਨ ਸਰਬ ਸੁਖ ਦਾਤਾ ਹਮ ਪਾਥਰ ਤਰੇ ਤੁਰਾਇਆ ਪਾਪੀ ਹਾਂ ਨਿਰਗੁਣ ਹਾਂ ਦੀਨ ਹੈਗੇ ਆ ਮਾੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਰ ਹੈਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਹੈਗੇ ਆ ਹਮ ਪਾਪੀ ਨਿਰਗੁਣ ਦੀਨ ਤੁਮਾਰੇ ਇਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਜਾਏ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਦਰ ਦੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੇ ਤੀਰ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਅੰਦਰ ਦੇ ਪਾਪ ਕੱਟ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਹੀਰ ਕਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਦਾਰਿਦ ਕੋ ਪੂਤ ਤੇਰੋ ਮਰਨੋ ਬਣਿਓ ਆਜ ਕਰਕੇ ਸਲਾਮ ਹੂਜੋ ਕਵੀ ਹੀਰ ਸਿਓ ਨਦਰ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਕਰ ਵਿਲਕ ਕਰੇਂਗੇ ਮੋਹੇ ਟੂਕ ਟੂਕ ਗਾਡੇ ਮਾਰੇ ਦਾਨਨ ਕੇ ਤੀਰ ਸਿਓ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਦਰ ਹੀ ਸਾੜੇ ਪਾਪ ਕੱਟਣ ਵਾਲੀ ਹਰ ਦਇਆਲ ਸ਼ਰਨ ਆਇਆ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦਇਆਲ ਦਇਆ ਦੇ ਘਰ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਨ ਚ ਆਇਆ
तू दुख भंजन सर्व सुखदाता, दुखां नू नाश करोगे, दाता दे तुसी भंडारे भरोगे, दाना सिर दान हो तुसी, हम पाथर तेरे तरे तराया, असी पाथर नू तुसी अपने शब्द नाल ला के तार लोगी जी। सतगुर पेट राम रस पाया, जन नानक नाम उधारे, हर तारो कृपा कर कृपा ले हो उबारे। राम बिख पौजल डुबदे काड ले, जन नानक की अरदास। एक अरदास है प्रभु जी, तुसी काड लो। सतगुर पेट राम रस पाया, ये राम रस है जी, राम रस पिया रे, जिहे रस बिसर गए रस, ऐसा रस जड़ा मिलिया जन नानक नाम उधारे, उधार करता, हर तारो कृपा कर कृपा लेहो उबारे। राम प्रभु जी तार लो सानू, सानू इस पापां दे संसार तों बचा के अपने चरण दे विच शरणागत बख्शो, ते इस संसार सागर तों उबारो जी। वडहंस महला चौथा, कोड़ियां इक ओंकार, सतगुर प्रसाद देते जनण जी, राम उपाया राम, तन मानस जन्म पुन पाया राम। वडहंस महला चौथा, घोड़ियां, घोड़ियां सरलेख है जी, ये साढ़े पंजाब दे रिवाज ने, साढ़े फोकलोर है कि विआह हुंदा जिस वेले भरा दा, जंज तैयार हुंदी है, लाड़ा घोड़ी ते बहिंदा है, ते जंज जिस वेले तुरन लगदी है घरों, ते भैणा घोड़ी दी लगाम फड़ के घोड़ियां गाउंदियां ने, घोड़ियां गीत ने जी पंजाब दे फोकलोर दे। पर गुरु साहब ने घोड़ियां नहीं लईयां, गुरु साहब ने सिर्फ धुनां लईयां ने। गुरु साहब कहिंदे ओ घोड़ियां छड्डो ते आ घोड़ियां गाओ, गुरु रामदास जी कहिंदे आ घोड़ियां सदा ही आनंद देण वाली। हाँ जे घोड़ियां दी तुसी रीत सुननी है, पुरातन किवें है, पटना साहब तो आके आ वाली रिकॉर्डिंग मैं अपने आद सच डॉक्टर मनप्रीत सिंह यूट्यूब चैनल पर पा दाँगा, नाल एक लिंक पा दाँगा भाई बलदीप सिंह दा घोड़ियां दा, उन्होंने घोड़ियां गाइया ने बिना साजा तो, और जिहड़ी रीत है पंजाब दी घोड़ियां दी असल धुन है, वह धुन भी तुसी मेरी वीडियो दे लिंक चे अगले हफ्ते सुन लियो। आओ जी हुण बाणी सरवण करिए, विचार वल जुड़िए। इत्थे घोड़ियां क्यों? सतगुरु जी ने कहा भाई आ शरीर घोड़ी है, आ शरीर जिहड़ी देह है ना, एक घोड़ी है, और इहदे उत्ते एक काम कर कि तू सवार होके जाना है, कहो कबीर मोहे व्याह चले हैं। असीं ये पढ़ते हैं कि उस प्रभु दे नाल कि तन रैणी मन पुनरप करहूं पांचों तत् बैराती, राम नाम स्यों भावर लहूं, फेरियां दा भी जिक्र किया। इत्थे होर सिरे दी गल की गुरु रामदास जी ने, कहिंदे जंज तैयार है, तेरी घोड़ी है शरीर, तेरा मन लाड़ा है, ते कहिंदे जंज कित्थे है, कहिंदे आ जंज है सारी संगत, आ सारी जंज है संगत, इस संगत दे विच लग के ही इस जंज ने भव सागर पार कराउणा है। पर घोड़ी दे उत्ते फिर सुन जीन, जीन पोश की है, काठी की है, कहिंदे गुरु दे शब्द दा ज्ञान काठी है, ते इस तन रूपी रूपी घोड़े नू लगाम पाउण लई इस मुख दे विच जिहड़ी लगाम है वह गुरु दा शब्द है। कहिंदे देख फिर किन्नी सोहणी घोड़ी सजदी है, ते किवें इह जंज तुरदी है, इस भव सागर नू पार तरा के ये दरगाह वल जांदी है। ये बड़े कमाल दे शब्द ने, दो शब्दां दी लड़ी है। धन गुरु रामदास महाराज जी ने कृपा कीता, कैसियां धुनां चक के लियाए, ते कैसी बाणी सिरजी कि साडा मन बिल्कुल सौखे रूप च समझे। आओ जी बहुता समां नाला सरवण करो। वडहंस महला चौथा, घोड़ियां, ये सिरलेख है जी। एक ओंकार सतगुर प्रसाद देह तेजन, तेजन लफ्ज़ है घोड़ी, तेज चाल, तेजन उस तो बनया, जिहड़ी तेज ताल चाल तुरदी है, तेज भजदी है, इस करके उन्हूं तेजन कहिंदे आ। देह घोड़ी है जी, देह तेजन जी, पर बनाउण वाला कौन है? जपो सारे राम उपाइया राम, बनाउण वाला प्रभु ही है। एक काम करो, ये बड़ी बेशकीमती देह है, धन मानस जन्म
ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਿਆ? ਪੁੰਨ ਪਾਈਆ ਰਾਮ, ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਨੇ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਦੀ ਘੋੜੀ ਆ ਸਰੀਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜੀ। ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਵਡ ਪੁੰਨੇ ਪਾਇਆ, ਦੇਹ ਸੋ ਕੰਚਨ ਚੰਗੜੀਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਰੰਗ ਚਲੂਲਾ ਪਾਵੈ, ਹਰ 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 ਨਵ ਰੰਗੜੀਆ। ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਵਡ ਪੁੰਨੇ ਪਾਇਆ, ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਦੁਲੰਬ ਗੁਰਮੁਖ ਪਾਇਆ, ਮੰਤਨ ਹੋਏ ਚੁਲੰਬ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਇਆ, ਭਾਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਕ ਦੇ ਹੁਰੀਆ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਵੱਡ ਪੁੰਨੇ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਇਆ, ਦੇਹ ਸੋ ਕੰਚਨ ਚੰਗੜੀਆ, ਇਹ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ ਭਾਈ ਦੇਹ, ਇਹ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰਭੂ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਤੇ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਹੱਸਣਾ ਸੌਣਾ ਤੇ ਪਸ਼ੂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜੋ ਇੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਨੇਮ ਦੀ ਕਿਰਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ ਦੇਹ ਸੁਕੰਚਨ ਚੰਗੜੀਆ, ਇਹਨੂੰ ਕੰਚਨ ਵਰਗੀ ਰੱਖ ਤੇ ਕੰਚਨ ਵਰਗੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਤੋਂ ਚੰਗੀ। ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦੇਹ ਦਾ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਦੇਹ ਪਾਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਇਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਦੇਹ ਨੂੰ ਪਾਲ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਗੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਰੰਗ ਚਲੂਲਾ ਪਾਵੈ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਭਿੰਨੀ ਦੇਹੁਰੀ, ਮਨ ਪ੍ਰੇਮ ਰਤੰਨਾ ਰਾਮ ਰਾਜੇ, ਮਨ ਰਾਮ ਕਸਵੱਟੀ ਲਾਇਆ, ਕੰਚਨ ਸੁਗਿੰਨਾ, ਕੰਚਨ ਵਰਗਾ ਕਰਤਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਰੰਗ ਚਲੂਲਿਆ ਮੇਰਾ ਮਨ ਧਨੋ ਭਿੰਨਾ, ਇਹ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖ ਰੰਗ ਚਲੂਲਾ ਪਾਵੈ, ਕੋਈ ਰੰਗ ਵਿਰਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਹਰ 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 ਨਵ ਰੰਗੜੀਆ, ਜਿਹਨੇ ਹਰੀ ਧਿਆਲਿਆ ਇਸ ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਦੇਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੋੜੀ 'ਚ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਰੰਗ ਦੀ ਸ਼ਿੰਗਾਰ, ਰੰਗ ਦਾ ਰੂਪ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਦੇਹ ਸੋ ਬਾਕੀ ਜਿਤ ਹਰ ਜਾਪੀ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਹਾਵੀਆ, ਵਡ ਭਾਗੀ ਪਾਈ ਨਾਮ ਸਖਾਈ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਰਾਮ ਉਪਾਈਆ। ਇਹ ਦੇਹ ਸੁਬਾਂਕੀ, ਉਚਾਰਨ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਇਹ ਦੇਹ ਬਾਂਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਹਣੀ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀ ਹੈ, ਦੋ ਹੀ ਰੂਪ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੇ ਦੁਹਾਗਣ ਜਾਂ ਸੁਹਾਗਣ, ਜੇ ਸੋਹਣੀ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਮਾਰਗ ਤੇ ਤੁਰ ਪੈ, ਇਸ ਦੇਹ ਨੂੰ ਇਸ ਘੋੜੀ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਢਾਲ ਲੈ। ਇਹ ਦੇਹ ਸੁਬਾਂਕੀ, ਬਾਂਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਹਣੀ, ਜਿਤ ਹਰ ਜਾਪੀ, ਜਿਹਨੇ ਜਪ ਲਿਆ ਉਹਦੀ ਸੋਹਣੀ ਹੋ ਗਈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਹਾਵੀਆ, ਫਿਰ ਇਹ ਨਾਮ ਇਸ ਦੇਹ ਨੂੰ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ ਟਿਕਦਾ, 10 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਅਦ ਸਰੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਚੱਲ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾ, ਬਸ ਉੱਠੋ ਹੁਣ, ਬਸ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਜਾਂਦਾ ਬਸ। ਪਰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਨਾਮ ਵਸ ਗਿਆ ਨਾ, ਗਿੱਜ ਗਿਆ ਅੰਦਰ, ਉਸ ਦਿਨ ਦੇਹ ਵੀ ਕਹੇਗੀ ਹੋਰ ਬੈਠ, ਹੋਰ ਬੈਠ, ਹਜੇ ਹੋਰ, ਹਜੇ ਹੋਰ ਘੱਟ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਹਾਵੀਆ, ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇਗਾ ਨਾਮ। ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਪਾਈ ਨਾਮ ਸਖਾਈ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਰਾਮ ਉਪਾਈ ਆ। ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਲਈ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਇਹ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਜਨ ਨਾਨਕ ਰਾਮ ਉਪਾਈ ਆ, ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਦੇ ਪਾਵੋ ਜੀਨ ਬੁਝ ਚੰਗਾ ਰਾਮ, ਚੜ ਲੰਘਾ ਜੀ ਬਿਕਮ ਪਯੰਗਾ ਰਾਮ। ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ੀਨ ਹੈ ਜੀ, ਜੀਨ ਲਿਖਿਆ ਪਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ੀਨ। ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਯਾਰ ਖਾਂ ਜੋਗੀ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ੇਰ, ਕੁਛ ਲੇਟ ਗਏ ਜ਼ਮੀਂ ਪਰ ਜ਼ੀਨ ਪੋਸ਼ ਵਿਛਾ ਕਰ, ਕੁਛ ਦੇਣੇ ਲੱਗੇ ਪਹਿਰਾ, ਤਲਵਾਰ ਉਠਾ ਕੇ ਗੋਬਿੰਦ ਵੀ ਸ਼ਬਾਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਖੇਮੇ ਮੇ ਜਾ ਕੇ। ਚਲੋ ਖੈਰ, ਉਹ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ੀਨ ਪੋਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਉਰਦੂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ, ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ੀਨ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਠੀ, ਜਿਹੜੀ ਚਮੜੇ ਦੀ ਕਾਠੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਘੋੜੇ ਉੱਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਇਸ ਦੇਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਠੀ ਪਾ, ਜ਼ੀਨ ਪਾ, ਕਿਹੜੀ? ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੁੱਝ ਚੰਗਾ ਰਾਮ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਬੁੱਝ ਕੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਕਾਠੀ ਪਾ ਲੈ। ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਦੇਹ ਪਾਵੋ ਜ਼ੀਨ ਬੁੱਝ ਚੰਗਾ ਰਾਮ, ਚੜ ਲੰਘਾ ਜੀ ਬਿਖਮ ਭੁਯੰਗਾ ਰਾਮ। ਜੇ ਇਸ ਕਾਠੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ ਜਾਏਗਾ, ਮਨ ਨੂੰ ਸਵਾਰ ਕਰ ਲਏਗਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਕਾਠੀ ਨੂੰ, ਆ ਭੁਯੰਗਾ ਇਹ ਭਾਰੀ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤਰ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਬਿਖਮ ਭੁਯੰਗਾ ਅਨੰਤ ਤਰੰਗਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਪਾਰ ਲੰਘਾਏ, ਹਰ ਬੋਹਿਤ ਚੜ ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਲੰਘੈ, ਗੁਰ ਖੇਵਟ ਸ਼ਬਦ ਤਰਾਏ। ਬਿਖਮ ਭੁਯੰਗਾ, ਇਹ ਸਾਗਰ ਬੜਾ ਬਿਖਮ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਬਿਖਮ ਸਾਗਰ ਸਹੀ ਤਰੈ, ਉਹੀ ਤਰ ਸਕਦਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ। ਬਿਖਮ ਭੁਯੰਗਾ ਅਨੰਤ ਤਰੰਗਾ, ਬੜੀਆਂ ਤਰੰਗਾਂ ਨੇ ਜੀ,
लोभ लहर अत नीजर बाजे काया डूबै केसवा। ये लोभ लहर दियां तरंगा ने गुरमुख पार लंघाए गुरु दे सनमुख बैठिए गुरु पार लंघाउण वाला है। हर बोहित चढ़ वड भागी लंघै वड्डे भागां वाला गुरु दे शब्द दे जहाज ते चढ़ के लंघ जांदा है। गुर खेवट शब्द तराए खेवड़ मला भी गुरु आउंदा है कहिंदे मैं आया तेनू पार लंघाउण लई। इन्ना बख्शिश भरिया गुरु है इन्हूं ही क्या गुर पौड़ी बेड़ी गुरु गुर तुलहा हर नाम गुर सर सागर बोहितो गुर तीरथ दरियाओ। गुरु ही सब कुछ है जी गुरु ही पार लंघाउण वाला है जी। अनदिन हर रंग हर गुण गावे हर रंगी हर रंगा जन नानक निर्वाण पद पाया हर उत्तम हर पद चंगा। ये रंग उन्हूं चलेगा गुरमुख रंग चलूलिया उन्हूं ये रंग चढ़ेगा जिहड़ा रात दिन अन दिन ते आएगा रंग च रंगीतिया जाएगा। जन नानक निर्वाण पद पाया हर उत्तम हर पद चंगा उन्हूं एक उत्तम पद मिलेगा एक उत्तम अवस्था मिलेगी वो निर्वाण पद की अवस्था मिलेगी जिहड़ी चंगी तो चंगी है जी। हरियाल मुखे गुर ज्ञान दृढ़ाया राम तन प्रेम हर चाबक लाया राम। जिवें घोड़े नू कड़ियाल लोहे दा कड़ियाल मूँह दे विच पा के लगाम पाई जांदी है कहिंदे इस देह रूपी घोड़ी नू कड़ियाल शब्द दा पा शब्द इहदे मुख तों उचरे। ये शब्द दा कड़ियाल कि जद ये बोले ते मिठा ही बोले गुरु दे शब्द विच रत्या बोले। इहनू कहा कि कड़ियाल मुखे गुर ज्ञान दृढ़ाया राम मुख दे विच गुरु ज्ञान दू कड़ियाल लगाम पा ते तन प्रेम हर चाबक लाया राम। अपने तन दे उत्ते घोड़ी तन दे उत्ते जे ये घोड़ी पुठे पासे तुरे ते इहनू प्रभु दे शब्द दे प्रेम दा चाबुक मार के सिद्धे पासे तोर यही प्रभु दा प्रेम दे चाबुक है जी। तन प्रेम हर हर लाए चाबक मन जिणै गुरमुख जीतिया अकड़ो कढ़ावै शब्द पावै अपियो हर रस पीतिया। इस तन नू ते इस मन नू प्रेम दे चाबुक नाल काबू करिए। तन प्रेम हर हर लाए चाबुक मन जिणै मन जित जाएगा गुरमुख जीतिया गुरु दे सनमुख बैठ के इस खेड नू जित लेगा समझ लेगा। अकड़ो कढ़ावै जिहड़ा मन बिल्कुल ऐन अकड़िया है ना कि वाह बुत्तों खूब तरक्की की है जब तराशे ना थे तो पत्थर थे अब तराशे गए तो खुदा बन गए। आ जद मन तराशिया जाएगा तो खुदा ही हो जाएगा। अकड़ो कढ़ावै शब्द पावै शब्द दे विच ए मन घड़िया जाएगा। अप्यो हर रस पीतिया अप्यो कहिंदे अमृत बाणी दा हर रस पी के ए घड़ जाएगा जी। सुन श्रवण बाणी गुर बखाणी हर रंग तुरी चढ़ाया महामार्ग पंथ बिखड़ा जन नानक पार लंघाया। कन्ना नाल प्रभु दी बाणी सुन सुन श्रवण बाणी गुर बखाणी गुरु ने जड़ी बोली है आखी है हर रंग तुरी चढ़ाया इस घोड़ी दे उत्ते शिंगार चढ़ा प्रभु दे रंग दा महामार्ग पंथ बिखड़ा। ये घोड़ी तुरी नहीं सकती ऐसा महा बिखड़ा मार्ग है पर जन नानक पार लंघाया लंघाउण वाले फिर गुरु ने जी। घोड़ी ते जन दे राम उपाया राम जित हर प्रभ जापै सा तन तन तुखाया राम। धन गुरु रामदास जी ने तेजन दे भी अर्थ करते ताकि कोई होर अर्थ ना बना लियो ता गुरु रामदास जी ने अगे घोड़ी लाता कि भाई इहदे अर्थ असी घोड़ी कर रहे हैं। घोड़ी घोड़ी वह है जिहड़े जिहदा जिक्र किया जिहड़ी तेजन भी है घोड़ी तेजन दे राम उपाइया राम बनाउण वाला प्रभु है जित हर प्रभ जापै सा तन तन तुखाइया राम। तुखाइया कहिंदे है उन्हूं ऐसी बंदगी दी तपश मिलेगी उहदे पाप सड़ जाणगे। ये है प्रभु दा नाम कहिंदे जिस प्रभु दा नाम जप के ये धन धन आख के सारे पाप सड़नगे जी। जित हर प्रभ जापै सा तन शाबास है तुर पाया किरत जुड़ंदा
चढ़ दे हर कोड़ी बिखम लंघाई मिल गुरमुख परमानंदा। जित हर प्रभ जापै सा धन शाबाश है, शाबाश है गया तुहानू सतगुरु जी। गुरु रामदास जी कहिंदे गुरमुखो तुसीं आ जंज रूप दे विच अपनी अपनी घोड़ियां ते मन नू सवार कर रहे हो, क्योंकि साडे मन सवार नहीं घोड़ियां ते, घोड़ी ते इत्थे बैठी है, मन पता नहीं कित्थे है। जिस दिन आ मन घोड़ी ते सवार हो गया ना, सतगुरु जी कहिंदे उस दिन ये जंज तुर पेगी संगत च। आ सारी धन शाबाश है जिन्हां दी घोड़ी दे उत्ते मन सवार होया होया है। कहिंदे तुर पाया किरत जुड़ंदा, कहिंदे पिछले जन्म च कहिंदे एक तिल भी जिहड़ा कीता सी ना, असीं एक तिल भी कहिंदे सतगुरु जी ने वह भी जोड़ दिता, वह भी लै लै, एक तिल भी लै लै, जे एक तिल भी जपिया सी कहिंदे वह भी जोड़ के साडे लेखे सानू साडा नाम का खजाना वधा दिता। चढ़ देहड़ घोड़ी बिखम लंघाए, बस मन जिस ने इस घोड़ी ते चढ़ गया, हजे ते मन पंखी पयो उड उड दह दिस जाए। तो गुरु अर्जन साहब मन दह दिस धामदा एक ऐसे हर गुण गाए, पर जिस दिन मन आ गया ना इस देह घोड़ी दे विच हाजिर हो गया, ये बिखम लंघा देगा ये भव सागर। चढ़ देहड़ घोड़ी बिखम लंघाए मिल गुरमुख परमा नंदा, परम आनंद की अवस्था गुरु दे सन्मुख प्राप्त होएगी जी। हर हर काज रचाया पूरा है, मिल संत जना जन आई, जन नानक हर भर पाया मंगल, मिल संत जना बाधाई। संत जना दी ते रोज जान जाए जी, इत्थे सतगुरु की ऐसी कृपा, तुहानू ते रोज ही वाध आई है। किन्नी गुरसिखां दा इत्थे मन जुड़दा होएगा, तुहाडे गुरसिखां दे जुड़े मन करके असी पापी भी तर जाने, साडे वर्गियां दे भी सतगुरु जी कोई लेखे जोखे पा देंदे। धन हो गुरसिखो तुसी, हर हर काज रचाया पूरा, मिल संत जना जंज, ये यंगा लफ्ज़ है, जंज आई, संत जना दी आ जंज हाजिर है जी। सतगुरु जी कहिंदे हुण बह जाए दे विच, बस इहदा हिस्सा हो जा। जिस तरह ऐन जांजियां ते मांजियां दोनों के विचकार प्यार हुंदा ना, कहिंदे उहदे विच इह नहीं देखिया जांदा इह चाचे दा इह ताए दा इह फलाने दा इह दूर दा रिश्तेदार है, वह पूरा ही जंज का रूप हुंदा। इत्थे आके कुछ नहीं वेख्या जांदा, उच्चा है नीवा है पापी है कौन है, सब गुरु के संगत का संत जना है। जन नानक हर वर पाया मंगल, इत्थे आके मंगल गा ते प्रभु मंगल नू पा। सतगुरु जी कहिंदे इस रूप च मिल संत जना वाधाई, गुरु साहब तुहानू संत जना नू वाधाइयां दिंदे ने जी। वडहंस महला चौथा देह ते जनड़ी, हर नाव रंगिया राम, गुर ज्ञान गुरु हर मंगिया राम। गुरु रामदास महाराज जी ने घोड़ियां दे सिरलेख हेठ दो शब्द पाए ने, आ दूसरा शब्द है वडहंस महला चौथा। धन गुरु रामदास जी, देह तेजनड़ी भाव ए दे उथे तेजन लफ्ज वरत्या, इथे तेजनड़ी वरत्या कि तेज तो तेज है, चलाक तो चलाक है, फुरतीली तो फुरतीली है, टिकदी नहीं है। देह तेजनड़ी हर नव रंगी आराम, पर है बड़ी कीमती, इनू प्रभु दे रंग च रंगी च लै। गुर ज्ञान गुरु हर मंगिया राम, कहिंदे इस देह दे विच गुरु दा ज्ञान पा, जे ये देह घोड़ी गुरु देण वाला है ते सतगुरु जी नूं ये अरदास कर कि प्रभु जी ये घोड़ी दित्ती है ते इहदे विच अपना ज्ञान भी दिओ, अपना नाम भी दिओ जी। ज्ञान मंगी हर कथा चंगी, हर नाम गत मित जानिया, सब जन्म सफल हो किया करते हैं, हर राम नाम वखाणिया। ज्ञान मंगी, ज्ञान मंगिया ते की चंगा लग्या, हर कथा चंगी, कथा पाउन लग गई गुरु दे शब्द दी, विचार पाउन लग गई, कीर्तन सुनना। सतगुरु जी कहिंदे है चार तरह दियां स्रोतां, भाई पिंदरपाल सिंह जी कर गए ने जिक्र, मैं बहुता ना खोला। कोई किसी नूं सुनदा, कोई किसी नूं, कोई सुर सुनन आया, कोई ताल सुनन आया, कोई वाजे नूं सुनन आया, ते कोई आवाज़ सुनन आया, कोई विरला उहदे विच्चों कि नाम सुनन आया। हुण सतगुरु जी कहिंदे कि आ वखरे वखरे ने, पर कहिंदे कथा ते इक्को ही रूप है, इहदे विच की कुछ वंड लोगे, इहदे विच ते सुनना ही पएगा। इस करके मन जिस दिन कथा दे विच जुड़ गया, कथा चंगी लगन लग गई, समझो इस देह घोड़ी दे विच नाम वसना शुरू हो गया। उस वेले सतगुरु जी कहिंदे हर नाम गत मित जानिया, ए देह नाम दी गत मित जानेगी जी। हर राम ना
सलाह हर प्रभु हर भगत हर जन मंगिया जन कहे नानक सुनो संतो हर भगत गोविंद चंगिया। एक दुक पीछे जी सफ सब जन्म सफलियो किया करता है हर नाम हर राम नाम वखाणिया वखाणिया जद राम दे नाम नु वखाणिया पाव बोलिया गया ते जन्म सफल हो गया। हर राम नाम सलाहे हर प्रभ कहिंदे तू हर प्रभु नु हर वेले सिफत सलाह कर हर भगत हर जन मंगिया एको ही चीज मंग प्रभु तो प्रभु दी भगती जन का है नानक सुनो संतो हो। असी रोज पढ़ते हाँ सतगुरु जी ए ए ए बख्शिश दियो अंतरजामी पुरख विधाते शरदा मन की नानक दास यह सुख मांग है मुको कर संतन की पूरे ही है जन कह नानक सुनो संतो हर भगत गोविंद चंगिया। मैनू संतां दी तूड़ दो संतां दा संग दियो ताकि ए गोविंद दी भगती मेरे मन नू चंगी लगे जी। देह कंचन जीन सुविना राम जड़ हर हर नाम रतना राम। जिस तरह बाहरी रूप दे विच कोई पदवी प्राप्त करदा ते उनू मैडल मिलदे आ उनू तमगे मिलदे आ कि हाँ हाँ इत्थे इत्थे पहुंचिया। इस तरह प्रभु जी कहिंदे नाम दी प्राप्ति दे लई ना गुणा दे रतन जड़े जांदे आ रब जड़दा आके लै वी तेरे कोल इह वी गुण दिता तैनू मैं इह वी दिता विरलियां नू सर्व कला संपन्न वी कर दिंदे कहिंदे जिहड़े गुण मेरे विच ओह गुण तेरे विच सारा कुछ। इस करके देह कंचन आ कंचन है असी पढ़ते हैं सदा रह कंचन सी काया हजे पढ़िया पर सतगुरु जी कहते जिन्ना चिर तक काम क्रोध नहीं व्याप्या कंचन है नहीं तो काम क्रोध काया को गाले ज्यों कंचन सुहागा टाले। ये कंचन दे है जीन सुविना राम ते सोने दी जीन पाव महंगी बाणी दी विचारे दे उत्ते चढ़ाई है ते हुण जे चढ़ा ली जड़ हर हर नाम रतना राम प्रभु ने अपने नाम दे रतन एदे ते जड़ दिते जी। जड़ नाम रतन गोविंद पाया जपो जी हर मिले हर गुण सुख कणे गुरु शब्द पाया हर नाम ते आया वड पागी हर रंग हर बणी। एक गुरु दे गुणा दे नाम रतन जिस दिन जड़े जाणगे तन दे विच मन दे विच जड़ नाम रतन गोबिंद पाया हर मिले हर गुण सुख कणे फिर सुख कणे घणे सुख मिलणगे बेअंत सुख मिलणगे गुर शब्द पाया हर नाम ते आया वड भागी हर रंग हर बणे। फिर जिहड़ा बंदगी दा रंग बनेगा ना हजे जिहड़ा बंदगी दा रंग नहीं बनदा सतगुरु जी कहिंदे जद ये वड्डे भागां दे नाल ये ऐसा संघ मिलेगा गुरु दे शब्द दा फिर असल दे विच बंदगी दे रंग बनने शुरू होणगे जी। हर मिले स्वामी अंतर जामी हर नव तन हर नव रंगिया नानक वखाणे नाम जाणे हर नाम हर प्रभ मंगिया। हर मिले स्वामी अंतर जामी प्रभु दी प्राप्ति है हर नव तन हर नव रंगिया जेड़ा नव तन ही है वो नवतन है जी सदा ही अरोग रहन वाला नवरंगिया रंगा दे विच भरपूर है नानक दे कक्के नू औंकड़ है। गुरु रामदास जी बेनती कर रहे ने जोत गुरु नानक साहब जी दी नानक वखाणा नाम जाणा हर नाम हर प्रभ मंगी। असी भी कहने गुरु रामदास जी कहते मैं भी प्रभु तो एक प्रभु का नाम वखाउंदा बोलदा जपदा इस बाणी नू ते एक प्रभु दे बख्शिश रूपी नाम दी मंग करदा हजी। हरियाल मुखे गुर अंकश पाया राम मन मैं गल गुर शब्द वस आया राम। घड़ियाल इनू लगाम पाओ जी शब्द दी इस मुख नू इस देह घोड़ी नू जे लगाम नहीं होएगी तो फिर ये भज्जी फिरेगी विकारां वल बड़ी जरूरी है लगाम पाउणी। सतगुरु जी कृपा करो कड़ियाल मुखे गुर अंकश पाया राम गुरु दे शब्द दा अंकश दिओ इहनू क्योंकि मन मैंगल गुर शब्द वस आया राम। जे घोड़ी दे है तो कहिंदे मन हाथी तो घट नहीं है घोड़ी ते हाथी सवार होया फिरदा ये हाल है। इस मन मैंगल नू काबू करन नाल गुरु दे शब्द दे विच काबू करो जी। मन वस गत पाया परम पद पाया सातन कंत प्यारी
अंतर प्रेम लगा हर सेती कर सो है हर प्रभु नारी। मन वसगत आया, जिस दिन मन वसगत आ गया परम पद पाया परम अवस्था दी प्राप्ति। जो नर दुख में दुख नहीं माने सुख सने अर पै नहीं जाके कंचन माटी माने। सतगुरु जी बख्शो ये अवस्था, माणिए इस अवस्था का आनंद भी जिहड़ा तुसी जिक्र कर दे बाणी च। ऐसा परम पद बख्शो सा धन कंत प्यारी, ओ धन अपने कंत प्रभु की प्यारी हो गई। अंतर प्रेम लगा हर सेती घर सो है हर प्रभु नारी। वो अपने घर के सौंदी है क्योंकि वह प्रभु घर आ जाता है, तो वह शोभा वाली स्त्री प्रेम दे विच रत्ती हुई शोभदी है जी। हर रंग राती सहजे माती हर प्रभ हर हर पाया, नानक जन हर दास कहत है बड पागी हर हर त्याया। हर रंग राती सहजे माती हर प्रभ हर हर पाया, हर हर करके प्रभु दी प्राप्ति की। सहजे मत्ती गई ए मत ए मन, नानक जन हरदास कहत है। गुरु नानक साहब अपने आप नू प्रभु दा दास दसदे ने कि भाई सुन लो, ये वड्डे भागा नाल ही मिलदा है। वडभागी हर हर त्याया, इस देह घोड़ी ने इस जंज रूपी संगत बरात दे विच टिक के प्रभु लाड़े दी प्राप्ति कीती जी। देह घोड़ी जी जित हर पाया राम, मिल सतगुरु जी मंगल गाया राम। वाह धन ने वह गुरसिख जी जिन्होंने इस देह घोड़ी दे विच मन नू काबू किया, फिर इस देह घोड़ी दे उते प्रभु सवार हो गया। वाह जी घोड़ी प्रवान हो गई, प्रभु आके बह गया इहदे उते इस घोड़ी उते। आ घोड़ी प्रवान हो गई देह रूपी, देह घोड़ी जी जित हर पाया राम। प्रभु की प्राप्ति हुई इस घोड़ी नू, मिल सतगुर जी मंगल गाया राम। मन ने शरीर ने प्रभु जी दी सिफत सलाह दे गीत गाए जी। हर गाए मंगल राम नामा, हर सेव सेवक सेवकी, प्रभु जाए पावे रंग महली, हर रंग माणे रंग की। एक तुक दी एक कमाल दा फुरना मन दे विच आया कि गुरु साहब भी इस गल का जिक्र करते। अजे तो असी संगतां दे विच रल के गा रहे हैं, आप संगतां नाल रल के गा रहे हैं, भगत जी भी इसका जिक्र करते। वो अवस्था कैसी होएगी जब सतगुरु जी ने नाल मिल के गाया जाएगा। आह तुक देखो जी, मिल सतगुरु जी गुरु नू मिल के हुण सिख मंगल गा रहा है कि गुरु दे नाल ही सिख है, सिख दे नाल ही गुरु है। तो सतगुरु नू कहिंदा चल हुण मैं तेरे नाल रल के मंगल गाना, दोनों रल के प्रभु की सिफत सलाह कर दे। कैसी अवस्था है जी, मिल सतगुरु जी मंगल गाया राम। हर हर गाए मंगल राम नामा, ते दोना ने रल के सतगुरु ने ते सिख ने रल के। यही तो है ना, सतगुर सिख को नाम धन दे, गुर का सिख वडभागी। इस रूप दे विच एक सनमुख हो के इस रूप दे विच मंगल गाए, मन सुभाए मन नू चंगे लगे, हर गुरमती मन ते आया, गुरु की मत लैके प्रभु नू ते आ लिया। सतगुरु जी वाहिगुरु। हर गाए मंगल राम नामा, हर सेव सेव सेवकी। कहिंदे मंगल गाए प्रभु दे सेवक दे सेवकां दी सेवकी कीती। इस रूप दे विच असी अपने मन नू हमें तो निरलेप निरोल बिल्कुल प्रभु दे रंग च रंगीच दिता। प्रभ जाए पावे रंग महली, हर रंग माणे रंग की। जिहड़ा इस रूप दे विच अपने मन नू सतगुरुआं दे सेवकां दे सेवकां दे सेवक बना के सेवा करदा है, वो प्रभु दे महल दे विच रंग माणदा है। ते प्रभु दे रंग माण के उदी अवस्था, उस अवस्था नू बयान करना जिन्हों क्या हर रंग माण है रंग की। रंग प्रभु है ते सिख उस प्रभु दा रंग माण के उसी रंग दे विच रंगीचिया जांदा है जी। गुण राम गाए मन सुपाए, हर गुरमती मन त्याया, जन नानक हर कृपा तारी, देह कोड़ी चढ़ हर पाया। गुण राम गाए मन सुभाए, मन नू चंगा लगा, मन नू शोभा मिली गुण गुण गा के प्रभु दे। पर किथे हर गुरमती मन त्याया, गुरु की मत लैके गुरु की संगत दे विच मन टिकेगा जी। जन नानक हर कृपा धारी, देह घोड़ी चढ़ हर पाया। कहिंदे बस कृपा हुई संगत च बैठ के,
जन नानक हर कृपा तारी। गुरु नानक साहब जी ने कृपा की, प्रभु ने कृपा की, देह घोड़ी चढ़ हर पाया, इस घोड़ी के उत्ते प्रभु सवार हो गया। इस घोड़ी नू सतगुरु जी ने सफला कर दिता, जिदे विच प्रभु की बंदगी आई जी। समा समाप्त है, विचार करदियां हुई बेअंत प्रकार दियां भुलां गलतियां बख्श लेना। बाणी दे विचार दा कोई दावा नहीं, बाणी असीम है, साड़ी मत सीमित है। बहुत विस्मादी बाणियां अगे आने वाली ने, अगे हुण अलाणियां भी पढ़नियां, नाल ही होर बाणियां दी भी विचारां सतगुरु जी कराउण। अज बच्चे आए नहीं दोनों जप मन ते, उन्हां नू किसी गुरमुख प्यारिया ने अज तोहफे प्यार दी शफा देनी सी कि क्योंकि साढ़े इलाके च, कि मैं भी अपनी पूरी जिंदगी च इन्ने छोटे बच्चों नू कदी गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे चरणी नहीं लाया। तो मैनू भी बड़ा भाव है कि अज वो आए नहीं, सतगुरु जी का चोज है। तो जे कल परसों हुण आणगे ते जे गुरमुख प्यारे ते वैसे कहिंदे है कि मैं सामने नहीं आना चाहुंदा, तो बच्चों नू प्यार है बड़े। देखो सच्ची गल, अज वो आए नहीं तो मैं पिछों गल कर रहा, आप संगत उन्होंने सीधे प्यार नहीं करती, कि कई संगत मेरे कन्ना से आके कह देंगे उन्होंने साढ़े वालों प्यार दे दौ। सतगुरु जी बख्शिश करन जी, ऐसे सतगुरु जी दे सिख ने, ऐसिया मावां ने, ऐसिया उन्हां दियां दादी ने, सतगुरु जी मेहर करन। 28, 29 कल परसों ते 30 तरीक आप संगतां दे आशीर्वाद सदके सच्चे पातशाह शाहां दे शाह राजा नराज गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी के तखत की सेवा कथा विचार करन दा सुभाग, साडे गुनाहगार पापियां नू सतगुरु जी ने साडी झोली पाया है, आप असीस बख्शो जी। सतगुरु जी गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी का धन्यवाद, आप संगतां का धन्यवाद है, मुख सेवादार प्रधान साहब जी दे थापड़े, क्योंकि उन्होंने बड़े चिर तो मैनू कहा होया जाओ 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 जाओ, पर आप ही दलिद्र सी ते उन्होंने हुण पिछे पै के सेवावां सतगुरु जी की बख्शिश सदका बख्शिया ने जी। धन्यवाद है जी आप सारिया के माण प्यार का। 31 तरीक आप संगतां दी चरण परसांगे, समुचे तौर से सारिया का धन्यवाद, भुलां चुकां की खिमा फतेह बुलाओ जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।